जिनको खांसी नहीं छोड़ रही, हर किस्म की वो सिरप इस्तेमाल कर चुके हैं, हर किस्म की एलोपैथी वो दवाई इस्तेमाल कर चुके हैं, मुख्तलिफ वो नुस्खे इस्तेमाल कर चुके हैं, लेकिन आज का जो नुस्खा है बहुत ही सिंपल और सादा सा और मुजर्रब नुस्खा है। कितनी भी पुरानी खांसी हो, सिर्फ आपने क्या करना है कि 11 बादाम आपने लेना है और उनको तवे पे थोड़ा सा गर्म कर लेना है। रात को सोते वक़्त आपने वो 11 बादाम खा लेना है। उसके बाद आपने कुछ भी नहीं खाना ना पीना है। बस आप ये 3 से 5 दिन आप इस्तेमाल कर लें, इंशाअल्लाह पुराने से पुरानी खांसी अल्हम्दुलिल्लाह इस नुस्खे से, हमारा आज़मूदा नुस्खा है, इस नुस्खे से फ़ौरन ही आराम आ जाता है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं, आप शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो इससे फ़ायदा उठाएं, लोगों का भला